नमस्कार, मैं डॉक्टर दीपा रावत एक और मदर टिंचर के बारे में आज बात करना चाहती हूँ, जिसका नाम है जस्टिशिया एथाटोडा एंड दिस इज़ ऑल्सो वेरी बेनिफिशियल इन रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स लाइक ड्राई टीजिंग कफ जो इरिटेट करता है और स्मॉल होता है, जैसे ऐसे ही लोग करते रहते हैं। और अगर किसी को ब्रोंकाइटिस की तकलीफ़ है और इस सीज़न में उसको वो प्रॉब्लम बढ़ जाती है, या फिर एस्थमा है या एलर्जिक कफ़ है, सभी तरह के ड्राई कॉफ्स के लिए जस्टिशिया इज़ वेरी गुड मेडिसिन। एंड अगर लंग्स में बहुत ज़्यादा बलगम भर जाए, बहुत ज़्यादा कफ भर जाए, तो उसके लिए भी जस्टिशिया हेल्प करती है। वो लंग्स को क्लियर अप करती है और आपके जो सांस लेने की दिक्कत है उससे छुटकारा दिलवाती है। मेडिसिन को लेना कैसे है? 5 से 7 ड्रॉप्स